ये समर अकेला छत पे के घूम रहा है, बहुत देर हो गई। इससे पूछूं क्या हो गया। ओ सैमी, मिस्टर सैम, क्या हो गया? आप क्यों नहीं ढूंढते हो? ये देखो, ये कितना देर लगती है और ये टूट भी जाता है बीच में। क्यों, चलता तो है, घुमा के दिखा। ये देखो। ओ ये तो अटक रहा है। ये तो चल ही नहीं रहा। तो मम्मा को बोल, ढूंढ के देंगे तुझे। आप मम्मा को मिला ही नहीं, आप ढूंढ नहीं रहे हो। चल फिर नया क्यूब लेके दे तुझे। हाँ? चल चल चलते हैं नया क्यूब लेने मार्केट में। चलो चलो। वेलकम बैक गाइस। और हम लोग आ गए हैं मार्केट में इस अंग्रेज के लिए नया रूबिक्स क्यूब लेने, क्योंकि इसका पुराना रूबिक्स क्यूब खटर फटर कर रहा है। तो और देखते हैं। टूट भी रहा है। और टूट भी रहा है। सुबह जोड़ रहे हैं उसको, जुड़ा भी नहीं मुझसे, तो फिर फाइनली जुड़ गया था। तो लेते हैं नया रूबिक्स क्यूब और इसके चेहरे पे एक मुस्कान लेके आते हैं और देखते हैं। इसको एक चैलेंज दूंगा वहाँ पे मैं कुछ, वही दुकान में देखते हैं क्या चैलेंज है। लेट्स गो टू द शॉप। शॉप के पास आ गए हम लोग और देखते हैं भैया के पास रूबिक्स क्यूब है नहीं, है भी या नहीं। इसको 3 साल बाद आया है, याद आया ये रूबिक्स क्यूब। 3 साल बाद रूबिक्स क्यूब की याद। देख पड़ा कहीं भैया, रूबिक्स क्यूब है? एक ही चाहिए भाई। अरे स्टैंप नहीं, रूबिक्स क्यूब। आपने रेवेन्यू स्टैंप? ये क्या है? तभी कह रहे मुझे कितने चाहिए। देखो भाई कौन सा चाहिए। सब एक जैसे ही है। खोल के देख ले, खोल के देख। नीचे से खुलेगा ऊपर से? सही है। A few minutes later. अब तेल एक चैलेंज है, तूने इसको सॉल्व करके दिखाना, तब मिलेगा तुम्हें रूबिक्स क्यूब। मैंने इसको कर दिया है अगड़म सगड़म, और तुम इसको सॉल्व करके दिखाओ। चलो, आता है कि नहीं सॉल्व करना। Five minutes later. चल रहा है। हेलो, चलो फिर चलो, रख दो डब्बे में। तो गाइस आपने देखा कि ये मिस्टर 3 साल बाद इनको याद आई रूबिक्स क्यूब की, सॉल्व नहीं कर पाए। और मैं भी फिर इतना दिलेर हूँ, मैंने बोल दिया था कि नहीं करेगा तो नहीं मिलेगा। इसलिए इनको रूबिक्स क्यूब लेके दे दिया है मैंने, और इसने प्रॉमिस किया है कि अगले व्लॉग में सॉल्व करके दिखाएगा। ठीक है, ठीक है। अभी घर जाके हाँ तो अगले व्लॉग में करेंगे ना वो। नहीं, इसी व्लॉग में डालूंगा। अच्छा ठीक है, एक मिनट रुको। A few minutes later. तो गाइस जैसा हमने देखा था शॉप में,
समर्थ बना नहीं पाया अपना रूबिक्स क्यूब, और से जिद की थी लास्ट में कि नहीं मैं घर जाके बनाऊंगा, अगला व्लॉग नहीं बनाएंगे उसके लिए। तो ये फिर से रेडी हो गया है अपना रूबिक्स क्यूब दिखाने के लिए स्किल्स। देखते हैं आज कितने 6-7 घंटे में तो बना ही लेगा ये। तो स्टार्ट करते हैं इसका टाइम। 1 मिनट लगेगा। और देखते हैं 1 मिनट में बनता है 1 घंटे में। सो लेट्स सी। और वही वाला है जो छूट गया। हाँ, जहाँ तक छोड़ा था वहीं तक छूटा हुआ है, उसके आगे बनाना शुरू करेगा ये। सो लेट्स सी कहाँ तक पहुँचता है ये। सो आर यू रेडी फॉर द मैजिक? मैजिक क्यूब। मैजिक क्यूब 3, 2, 1 गो। Oh my god! Oh my god! ये देखिए इसने बना लिया है एट लास्ट, और ये मिशन सक्सेसफुल हो गया है। सब जगह से सेम कलर हो गया। दैट मीन्स इसको आता है, लेकिन थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो गाइस ये था आज समर्थ का दुखी से सुखी होने का व्लॉग, जिसमें पुराना जो इसका रूबिक्स क्यूब था उसमें इसको प्रॉब्लम हो रही थी, और अब इसको मिल गया है बहुत ही मक्खन के जैसे चलने वाला रूबिक्स क्यूब, और अब ये बहुत ही खुश है ना? गुड। तो आपसे मिलेंगे अगले व्लॉग में। पसंद आए तो लाइक और कीजिए सब्सक्राइब, और तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।